हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम लर्न करेंगे वेंटिलेटर सेटिंग्स के बारे में। जब पेशेंट वेंटिलेटर पे होता है, जब मैकेनिकल वेंटिलेटर पे होता है, तो उसकी सेटिंग्स जो हैं वो कैसे करनी है हमने, तो उसके बारे में लर्न करते हैं। सबसे पहले है, इसमें तीन इसमें कॉलम्स हैं। एक है सेटिंग, जो सेटिंग करनी है वेंटिलेटर सेटिंग, और उस सेटिंग का फंक्शन क्या है, और यूजुअल उसका पैरामीटर कितना होना चाहिए। तो सबसे पहले है रेस्पिरेटरी रेट, आर, शॉर्ट फॉर्म है उसकी आर। तो इसका फंक्शन क्या है, नंबर ऑफ ब्रेथ्स डिलीवर्ड बाय द वेंटिलेटर पर मिनट। एक मिनट में वेंटिलेटर जितनी ब्रेथ्स डिलीवर करता है उसको हम कहते हैं रेस्पिरेटरी रेट। और इसका यूजुअल पैरामीटर, जो नॉर्मल पैरामीटर होना चाहिए, 4 to 20 ब्रेथ्स पर मिनट। तो एक मिनट में 4 to 20 ब्रेथ्स पे हमने इसको सेट करना है। सेकंड सेटिंग है टाइडल वॉल्यूम। तो इसका जो है शॉर्ट फॉर्म है VT। तो इसका फंक्शन है वॉल्यूम ऑफ गैस डिलीवर्ड ड्यूरिंग ईच वेंटिलेटर ब्रेथ। तो ईच वेंटिलेटर ब्रेथ के टाइम जितना गैस का वॉल्यूम डिलीवर होता है उसको हम कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। तो इसकी सेटिंग हमने करनी है। यूजुअल इसका पैरामीटर है वो है 5 to 15 cc पर kg। तो इसका यूजुअल जो नॉर्मल इतना रहना चाहिए टाइडल वॉल्यूम की सेटिंग। थर्ड है फ्रैक्शनल इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। तो इसका शॉर्ट फॉर्म है FiO2। और इसका फंक्शन क्या है, इस सेटिंग का फंक्शन है अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन डिलीवर्ड बाय वेंटिलेटर टू द पेशेंट। वेंटिलेटर के द्वारा जितना ऑक्सीजन का अमाउंट डिलीवर किया जाता है पेशेंट को, उसको हम कहते हैं फ्रैक्शनल इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। और इसका पैरामीटर रहना चाहिए 21% to 100%। और ये यूजुअली सेट टू कीप प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन मोर देन 60 mmHg और सैचुरेशन ऑफ ऑक्सीजन मोर देन 90%। इसमें जो सेटिंग करनी है, इसमें 21% to 100% होनी चाहिए, जिसके कारण कि पेशेंट को जो डिलीवर होती है ऑक्सीजन उसका प्रेशर 60 mmHg से ज़्यादा होनी चाहिए, और जो सैचुरेशन है ऑक्सीजन की वो 90% से ज़्यादा होनी चाहिए। नेक्स्ट सेटिंग है इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी रेशो, IE रेशो। तो इसका जो फंक्शन है वो है लेंथ ऑफ इंस्पिरेशन कंपेयर्ड टू लेंथ ऑफ एक्सपिरेशन। मतलब कि जो ब्रेथ इंस्पायर कर रहा है और एक्सपायर कर रहा है, मतलब अंदर ले रहा है और बाहर छोड़ रहा है, उसकी लेंथ जो है वो कंपेयर होनी चाहिए। वो रेशो को कहते हैं इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी रेशो। और इसकी यूजुअल पैरामीटर इसका रहना चाहिए 1:2 या फिर 1:1.5 अनलेस इन्वर्स रेशो वेंटिलेशन इज़ रिक्वायर्ड। मतलब यूजुअली इतना रहना चाहिए। अगर इन्वर्स रेशो वेंटिलेशन रिक्वायर्ड है पेशेंट के लिए तो उसकी रेशो अलग होती है। नेक्स्ट सेटिंग है प्रेशर लिमिट। तो इसका फंक्शन है मैक्सिमम अमाउंट ऑफ प्रेशर द वेंटिलेटर कैन यूज टू डिलीवर ब्रेथ। मतलब एक ब्रेथ डिलीवर करने के लिए वेंटिलेटर जितना अमाउंट प्रेशर यूज़ करता है उसको हम कहते हैं प्रेशर लिमिट। और ये लिमिट होनी चाहिए 10 to 20 सेंटीमीटर ऑफ वाटर अबव पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। और मैक्सिमम इसकी हो सकती है 35 सेंटीमीटर ऑफ वाटर। नॉर्मल जो पैरामीटर है इसका वो 10 to 20 सेंटीमीटर ऑफ वाटर है। मैक्सिमम हम यूज़ कर सकते हैं 35 सेंटीमीटर ऑफ वाटर। दीज आर द वेंटिलेटर सेटिंग्स। आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच।